अच्छा है। ये क्या हाइट है? ये सर 10 फीट। 10 फीट। 10 फीट क्लियर हाइट है। जी सर। ठीक है। और कितना आएगा? सीलिंग कितनी लटकेगी? 6 इंच सर। 6 इंच की सीलिंग से वो लटकेगी। ठीक है। साइजेस क्या है बेडरूम के वैसे? 15 बाई 12 और 12 बाई 10। ठीक है, ये अच्छा साइज है। और इसमें सर कंसील वार्डरोब है यहाँ पे। ठीक है। 5 मरले में बड़ा मुश्किल होता है बाथ टब एडजस्ट करना, लेकिन ठीक है, ये बहुत यहाँ पे अच्छा। हमने पॉइंट भी मतलब छोटा ये बड़ा कितना वॉशरूम है? 7 बाई 12 का। 7 बाई 12 का बहुत अच्छा बड़ा साइज है, अच्छा इसमें साइज सर है। वार्डरोब भी आएगा यहाँ पे, हमने इसके लिए मतलब कंसील वार्डरोब होगा सर यहाँ ठीक है। एक ये करनी है, जब आप फिनिशिंग कर रहे होंगे ना, पे। जी सर। तो उसको जो इनका जो शावर का केबन है ना, जी जी। उसको कवर लाजमी करना है।